मुझे पता है कि बच्चों और बड़ों के लिए सबसे अच्छा कॉफ सिरप कौन सा है। बच्चों के लिए डाबर होनाइटस कॉफ सिरप का इस्तेमाल करें, जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना है और उनकी कॉफ को जल्दी ठीक करता है। बड़ों के लिए बेनाड्रिल कॉफ सिरप एक अच्छा ऑप्शन है, जो इफेक्टिव रिलीफ देता है। याद रहे, किसी भी दवाई का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अपनी फैमिली की हेल्थ का ध्यान रखें और कॉफ सिरप का सही इस्तेमाल करें।